पानी का लेवल कुछ घटा है या बढ़ने लगे? ना बढ़ गया जी लेवल कम से कम भी जी 3-4 आंगल पानी बढ़ गया। गांव में ज़्यादा से ज़्यादा पानी क्या फुट तक है? गांव में पानी कम से कम भी कई जगह तो 8-9 फुट भी पानी है। 9 फुट है। हाँ, कई जगह जी 5-6 फुट भी पानी है। और खेत में जी आप देखो जी समुद्र हो गया जी, बढ़िया जने से जीरी का कोई पेटा नहीं लगा। जो ज्वार 12-12 फुट की थी जी, मैं सारी 4-5 फुट की ज्वार की। खेत में कोई धंधा नहीं जी, सारे घर बैठे हैं, टांगर कुछ कोई हरा नहीं, सारा नहीं, कुछ नहीं। जैसे पंजाब में हालात है, सेम हालात हो रहे हैं? उससे भी ज़्यादा हालात खराब हो गई जी। बस वहाँ तो सेवा के लिए पहुँच रहे हैं, यहाँ कोई नहीं आ रहा। नहीं आ रहा जी, पैर गड़ गए, पैर में टाप गई सारे। बिल्कुल पानी के अंदर से जी दवाई लगावा।